व्हाट्सअप गाइस, दिस इज़ प्रीत और आप देख रहे हो प्रीत टेक टिप्स यूट्यूब चैनल। आज की जो हमारी वीडियो है वो होने वाली है हमारे वायरलेस कीबोर्ड को लेकर। जी हाँ, मतलब क्या बताऊँ मैं आपको यार, बड़े टाइम से सोच रहा था कि वायरलेस कीबोर्ड लेना है। कौन सा लें, इतना ज़्यादा महंगा तो नहीं है लेकिन फिर भी थोड़ा था माइंड में यार कौन सा लें। तो ऐसे ही बस करते करते बड़ा टाइम निकल गया। वायर वाले कीबोर्ड से काम चलता रहा, ये चीज़ें साथ देती रही, है ना। तो फाइनली अब जाके जब हमने बड़ा स्मार्ट टीवी ले लिया था तो इसके साथ कंप्यूटर को कनेक्ट किया और तो फिर इसकी ज़रूरत पड़ गई, क्योंकि पास से इतना चलता नहीं, वायर इतनी लंबी होती नहीं, तो फिर ये लेना पड़ा। और इसकी आज करेंगे अनबॉक्सिंग और जो चीज़ मैं लेता हूँ टेक्नोलॉजी से रिलेटेड उसकी वीडियो बना देता हूँ, या इसमें कोई दिक्कत आ गई है मतलब या फिर नहीं लेनी है, हर एक चीज़ की वीडियो बना के मैं अपने चैनल पे डाल देता हूँ। ये है HP कंपनी का, मेरा मन था डेल कंपनी का लेने का ये वायरलेस कीबोर्ड। मैंने बहुत सारे बंदों के पास देखा था जो मेरे फ्रेंड्स हैं कि वही यूज़ कर रहे हैं, लेकिन फिर मैंने सोचा चलो थोड़ा घूम फिर के देख लेते हैं। ये मैं शॉप पे गया, इंटेक्स का भी देखा और भी देखे, लेकिन ये HP का, इसकी क्वालिटी मुझे अच्छी लगी। इसमें माउस है और बैटरी भी साथ में ही आती है और इसकी 1 साल की कंपनी की वारंटी आती है, ठीक है। तो उन्होंने इसका जो मॉडल है HP 330, मतलब HP 330 वायरलेस माउस एंड कीबोर्ड कॉम्बो, ठीक है। इसका यही नाम लिखा है यहाँ पे, मॉडल नेम भी यही होगा, ठीक है। तो ये हमने परचेज़ किया है। ये कितने का लिया, ऑफलाइन सस्ता पड़ेगा या ऑनलाइन सस्ता पड़ेगा मैं आपको बता दूंगा, लास्ट में बताऊंगा वीडियो के। तो अनबॉक्सिंग वगैरह क्या करनी थी ना इसकी इतनी ज़्यादा, तो मैंने सोचा चलो ऐसे ही खोल के आपको दिखा दूंगा। मैंने शॉप से लिया, चला के नहीं देखा, लेकिन वहाँ पे मैंने खोल के चेक ज़रूर किया था कि इसकी क्वालिटी वगैरह एक बार चेक कर ली जाए, है ना। तो इस तरह से ये खुलता है डब्बा, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या है, माउस है, ठीक है, यहाँ पर रख लेते हैं। और ये इसका कनेक्टर जो हमारे कंप्यूटर में लगेगा, ठीक है, USB बोल सकते हैं इसको। और इसके साथ ये 2 बैटरी हैं, ठीक है। और ये इसमें थी पैकिंग की। मेरी अनबॉक्सिंग ऐसी ही होती है तो एडजस्ट कर लेना, सारा कुछ तो नहीं दिखाया मैंने, जस्ट ये 2 क्विक गाइड मिली हैं। और ये पॉलीथीन के साथ इसको ऐसे पैक ही रहने देंगे, इसमें जस्ट बैटरी डाल के फिर इसी तरह से पैक कर देंगे, मिट्टी विट्टी से बचा रहता है। और ये चीज़ इसमें है, ठीक है। तो मैं आपको इसकी दिखा देता हूँ बिल्ड क्वालिटी। तो सॉलिड है यार, अच्छा है। पता नहीं फोकस हो रहा होगा या नहीं, अगर नहीं हुआ तो मैं साथ में अलग से इसकी वीडियो बना के यहाँ पे लगा दूँगा। तो मतलब लैपटॉप वाली फील आ रही है इसमें प्रेस करने पे, जैसे इसमें आ रही थी ना। इसमें ये टिक टिक का भी मज़ा अलग से ही है ना, लेकिन इसमें ऐसे स्पेस पे आएगी, एंटर पे भी आएगी। अगर धीरे धीरे टाइप करोगे तो इसकी इस तरह से आवाज़ है, लेकिन पूरी लैपटॉप की फील है। ये लैपटॉप बोलिए, ये जो कीबोर्ड है ये मतलब मल्टीमीडिया वाला नहीं है, नॉर्मल जो कीबोर्ड होते हैं वही है। मुझे मल्टीमीडिया के बटन वगैरह नहीं चाहिए थे, इतना ज़्यादा मैं यूज़ नहीं करना था। मुझे जस्ट ये चाहिए था कि थोड़ा दूर बैठ के उसको यूज़ कर सकूँ अपने PC को, ठीक है। तो ये ठीक है, बढ़िया है। यहाँ पे लाइट्स दी हुई हैं, वो भी चेक कर लेंगे, सारा बता देंगे। यहाँ पे बैटरी डलेगी इसकी, ये खोल के, ठीक है, बैटरी भी डाल देते हैं। PC को भी ऑन करते हैं। और इससे पहले हम आपको माउस दिखा दें थोड़ा। माउस तो पॉलीथीन से बाहर निकालना ही पड़ेगा, लेकिन जब मैं यूज़ करूँगा तभी इससे निकाला करूँगा। मैं इसको फिर इसके अंदर ही डाल दिया करूँगा, या फिर अपन ड्रॉ वगैरह में रख दिया करूँगा, क्योंकि मेरे रूम में कोई आता नहीं, मैं ही चलाता हूँ इसको। मिट्टी विट्टी खूब आती है। इसकी क्वालिटी भी ठीक है, इतनी ज़्यादा ख़राब भी नहीं है। गेमिंग के लिए अगर चाहें तो मतलब ये उसके लिए इतना नहीं बना, नॉर्मल यूजिंग के लिए ये मुझे परफेक्ट लग रहा है, अच्छा है दिखने में। तो बैटरी डालते हैं इनमें। बैटरी कहाँ रख दी मैंने, ये बैटरी है। तो PC को भी ऑन कर लेते हैं।
ये जो वायरलेस इसकी जो चाबी है इसको लगा देते हैं यहाँ पे। ठीक है, वो मैंने कंप्यूटर में लगा दी, कंप्यूटर मेरा दिखेगा नहीं। ये जो हमारा कीबोर्ड है इसमें तो बैटरी यहाँ पे डलेगी। मुझे लगता है कि कहीं मुझे दोबारा से एक बार कंप्यूटर अपना रीस्टार्ट करके ना चलाना पड़े, क्योंकि ये पहले ही कनेक्ट हो गया है, क्योंकि ये पहले ही चल पड़ा है मेरा जो पीसी है। तो माउस जो खुलता है, हाँ, तो माउस में जो बैटरी डलनी है, माउस यहाँ से ये पूरा यहाँ से ऐसे उठेगा, ये इस तरह से निकल आएगा। ठीक है, तो इसके अंदर यहाँ पे बैटरी इंसर्ट करनी है आपने। ये लाइट चल पड़ी इसकी, और यहाँ पे इसकी जो USB है ना, वो यहाँ पे इसकी रख हो जाएगी। हिंदी पंजाबी मिक्स कर दी मैंने, रख हो जाएगी। मेरे ख्याल से चल रहा है, काम कर रहा है। ये देखिए काम करने लग गया। अगर मतलब कोई चीज़ ओपन करनी है तो ये देखिए अच्छी तरह से चल रहा है यार, सही है। माउस के बटन की आप सुन सकते हो, आवाज़ बढ़िया आ रही है, अच्छा है चलने में। ठीक है, अच्छी तरह से खुल रहा है। अगर टाइपिंग की बात करें उसमें, अगर हम यहाँ पे न्यू टेक्स्ट डॉक्यूमेंट, अगर यहाँ पे टाइप करना हो कुछ तो अच्छी तरह से टाइप भी हो रहा है। यहाँ पे लाइट्स हैं, कैप्स लॉक ऑन पे, कैप्स लॉक ऑन करने पे ये लाइट इसमें जल रही है, और कोई लाइट पता नहीं क्यों जल रही है। यहाँ पे अगर बैटरी का साइन है यहाँ पे, तो बैटरी भी मेरे ख्याल से जब लो होगी तो ये बता देगा। जैसे हम यहाँ पे टाइप करते हैं, देखिए अच्छी तरह से टाइप हो रहा है, बढ़िया चल रहा है। क्विक इंस्टॉल है, मतलब इसमें कोई अलग से बटन नहीं है इसको बंद करने का। हो सकता है ये मतलब अपने आप ही जब कंप्यूटर को हम ऑफ़ कर देंगे या फिर ऐसे ही पड़ा रहता है, जैसे वो भी स्लीप मोड में चला जाता है, ये खुद ब खुद बंद हो जाएगा। और जो माउस है इसमें हमारे यहाँ पे बटन दिया हुआ है ऑन ऑफ का। ठीक है, तो यहाँ से आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हो। इंस्टेंट उसी टाइम कनेक्ट हो रहा है, चल रहा है। देखिए मतलब अच्छा है क्वालिटी वाइज, और यहाँ से भी लाइट निकल रही है। ठीक है, तो ये मतलब इसकी जो वायरलेस कनेक्शन है इसका 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का है, और इसमें 12 शॉर्टकट कॉम्बो बटन दिए हुए हैं उन्होंने। ठीक है, ये यहाँ पे ये तो तकरीबन सारे उसमें होते ही हैं, है ना। ये जो F9 F+ इनकी बात कर रहे हैं। ये बात करते हैं इसके प्राइस की। ये फ्लिपकार्ट और अमेज़न ऑनलाइन वहाँ पे 1250 का पड़ रहा है। ठीक है, 1249 का। और अगर मैं बात करूँ मैंने कितने का लिया, मैंने लिया ये 1100 का। ठीक है, 1100 का मैंने लिया। मैं तो और 100 रुपया कम कर रहा था कि चलो 1000 में दे दो, तो बोले नहीं इतनी हमारी भी खरीद नहीं है, चलो उन्होंने भी कुछ बचाना होता है। तो मतलब ये मुझे ऑफ़लाइन अच्छा इसका जो प्राइस था वो मिल गया। और बड़ी बात मुझे ना चेक करने के लिए मिल गया, इसकी क्वालिटी अच्छी है, मुझे अच्छा लगा। इसमें इतनी डस्ट या नहीं जाएगी, मतलब जैसे कुछ कीबोर्ड होते हैं ना बटन में गैप ज़्यादा होता है, उनमें डस्ट चली जाती है, इसमें इतनी डस्ट नहीं जाएगी। चलो बेस्ट है। अभी इसको चलाएँगे 1-1.5 हफ्ता, तो फिर देखते हैं अगर कोई दिक्कत आई तो उसकी वीडियो भी बना के आपके लिए लेके आएंगे। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और मुझे नीचे बताना कमेंट बॉक्स में कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं, और आप नया कीबोर्ड ख़रीदना चाहते हो, अगर चाहते हो तो ये ले लेना, ये अच्छा है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा इसका, 1250 का ही ले लेना, कोई बात नहीं, हो सकता है तब तक थोड़ा इसका प्राइस कम हो जाए। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।